डायनासोर। डायनासोर। अब दूसरा दिखाओ। डायनासोर। ये दिखाओ। डायनासोर। ये दिखाओ। ये क्या है? डायनासोर। डायनासोर। अभी सारे डायनासोर ही दिखाओगे तुम जानबूझ के। डायनासोर। सारे डायनासोर दिखे। कौन सा डायनासोर है ये? ये तो व्हाइट कलर का है। हाँ, टीरेक्स कहाँ है? टीरेक्स। हिप्पोपोटामस। हिप्पोपोटामस। मम्मा दोनों की टूट गई। दोनों की मूंछ टूट गई। नेक्स्ट दिखाओ। नेक्स्ट। राइनोसोरस। राइनोसोरस। हिप्पोपोटामस। हिप्पोपोटामस। एलिफेंट। ट्रम्पेट। ट्रम्पेट। एलिफेंट। एलिफेंट। ट्रम्पेट। T-Rex. Dinosaur. डायनासोर। Rhinoceros. राइनोसोरस। Giraffe. क्या Giraffe. है बाबू? ये तो जिराफ है। जिराफ। जिराफ। छोड़ा। रोल बोलता है क्या एक्सेंट भी? Cow. मूव। Giraffe. जिराफ। Giraffe. Tiger. टाइगर। Lion. लायन। लायन कैसे करता है? लायन कैसे बोलता है बेटा? Lion. लायन कैसे बोलता है? ऐसे नहीं, ऐसे नहीं। इसको क्या बोलते हैं? इसको लाना शेर। लायन मीन शेर तो ठीक है। लायन कैसे बोलता है? क्या करता है लायन? Roar. क्या करता है? Sheila. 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 Mama. Sheila. चीता। Sheila. Lion. रॉर। Mama कौन आया? रॉर। लायन Mama कैसे करता है? कौन? Tiger. Deer. Hippopotamus. हिप्पोपोटामस। मम्मा और चीता का बच्चा कहाँ है? खो गया होगा। अभी मिलेगा चीता का बच्चा। यही होगा। पहले बताओ क्या है ये? हिप्पोपोटामस। हाँ, हिप्पोपोटामस। नेक्स्ट तो बताओ। नेक्स्ट बताओ। ये टाइगर। टाइगर। डियर। कैमल। और कैमल कैसे करता है? कैसे करते हैं कैमल? डायनासोर का बाद। मम्मा डायनासोर के बाद। अलेक्सा। अभी दिखाएगी अलेक्सा डायनासोर की आवाज़। ऐसा डायनासोर के बाद कालो। और ये क्या है ये? अरे ये तो लोमड़ी की आवाज सुनी। लोमड़ी की आवाज़ सुनी?
लोमड़ी मीन्स camel, कैमल. कैमल तो ठीक है. frog, फ्रॉग. ow, elephant, एलिफेंट. trumpet, ट्रम्पेट. T-Rex, टी रेक्स. दिखाओ टी रेक्स दिखाओ कैसा है.